बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाउ आर यू सेकंड ईयर स्टूडेंट्स? होप सो यू ऑल आर फाइन। मे अल्लाह ताला कीप यू इन हिज प्रोटेक्शन। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट चैप्टर नंबर 12, दैट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। इट्स नेक्स्ट टॉपिक 12.8, एप्लीकेशंस ऑफ गॉसेस लॉ। दिस इज इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। गॉसेस लॉ इज एप्लीकेबल टू कैलकुलेट दी टू कैलकुलेट और टू एवेल्युएट दी वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी। दिस इज द एप्लीकेशन ऑफ गॉसेस लॉ। इन दिस टॉपिक वी विल लर्न राउंड अबाउट 3 एग्जाम्पल्स विद एक्सप्लेनेशन हाउ वी कैन कैलकुलेट इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी इन डिफरेंट थ्रू डिफरेंट सर्फेसिस थ्रू डिफरेंट क्लोज सर्फेसिस। फर्स्ट ऑफ ऑल we are taking a view of the applications of Gauss's law. Gauss's law is applicable to calculate electric intensity, as I have told you, with the help of different charge configurations. This is for MCQ. In all such cases, an imaginary closed surface is considered. Remember it is considered which passes through up the point at which electric intensity is to be evaluated. The closed surface is known as Gaussian surface. So define Gaussian surface: any closed imaginary surface through which at any point we are interested to calculate electric intensity is known as Gaussian surface. Okay, so first example for the calculation of electric intensity is intensity of field inside a hollow charge sphere. Inside, this is inside and this one is outside. While charges are present outside of this sphere and there is no charge inside this sphere because this is a hollow charge sphere. Okay, just like a hoop, this is a hollow conducting sphere. Its radius is r, while the radius of this inside area is r dash. R dash is less than r, imagine, because we will take in Gaussian to calculate application of Gauss's law, we will take an imaginary surface. So that's why imagine a sphere of radius r dash less than r. Its radius is less than this r, the radius of this sphere, outside sphere. So electric flux, so it means if there is no charge, there is no electric field lines. If there are no electric field lines, so electric flux is zero through it. So according to Gauss's law formula is electric flux is equal to 1 over epsilon naught times the charge enclosed. So there is no charge, so in place of charge value is zero. When we put value zero in place of q, so electric flux through this closed surface, through this hollow sphere, is zero. To calculate electric field intensity, electric flux formula we have learned in last topic. Electric flux is equal to E dot A, where E is electric field intensity and A is vector area. With the help of this formula, as its value electric flux is zero, so this electric flux now based on two factors, electric field intensity and vector area. एरिया कभी भी किसी चीज़ का ज़ीरो नहीं हो सकता. सो इट मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज़ ज़ीरो हियर. सो नाउ वी हैव कैलकुलेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी विद द हेल्प ऑफ दिस फार्मूला. इफ़ इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज ज़ीरो थ्रू दिस रीजन, सो इट मीन्स आउट ऑफ दिस टू पैरामीटर्स ए इज नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ए नेवर बी ज़ीरो. सो इट मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज ज़ीरो थ्रू दिस रीजन. सो दैट्स वाई इलेक्ट्रिक फ्लक्स थ्रू दिस रीजन इज ज़ीरो. सो नाउ वी हैव कैलकुलेटेड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ऑफ फील्ड इन साइड अ होलो चार्ज स्फीयर, इट इज ज़ीरो. ओके, कीप इन माइंड. सो वी विल से द इंटीरियर मीन दिस इन साइड पोर्शन ऑफ अ होलो चार्ज मेटल स्फीयर इज फील्ड फ्री रीजन. कीप इन माइंड, इट इज फील्ड फ्री रीजन. For example, if any apparatus placed within a metal enclosure is shielded from electric field, right? So in this way, if we place any metal casing inside a
इनसाइड अ होलो चार्ज स्फीयर इट इज शील्डेड फ्री रीजन। मैनी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड के सेंसिटिव होते हैं, उनको फिर इस तरह के होलो स्फीयर के अंदर रखते हैं जिसकी वजह से वो आउटसाइड से किसी भी फील्ड को अपने ऊपर जो है वो अटैक नहीं होने देते। इस तरह के फील्ड से वो सेफ होते हैं। आपकी बुक में साइड पेज पे लिखा हुआ है, डू यू नो टू एलिमिनेट स्ट्रे इलेक्ट्रिक फील्ड आउटसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटरफेरेंस, यानी बाहर के इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटरफेरेंस से बचने के लिए सर्किट्स ऑफ सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस सच एज टीवी एंड कंप्यूटर्स आर ऑफन इनक्लोज विद इन मेटल बॉक्सेस। ओके, सो दिस इज द रीजन टू स्टे टू सेफ फ्रॉम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, दे आर शील्डेड इन साइड सच टाइप ऑफ सर्फेसिस। नाउ वी विल डिस्कस सेकेंड एग्जाम्पल फॉर द कैलकुलेशन ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी। इन दिस एग्जाम्पल वी विल एक्सप्लेन इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ड्यू टू एन इनफाइनाइट शीट ऑफ चार्ज। दिस इज अ शीट, इट हैज़ अ नंबर ऑफ चार्जेस, दीज चार्जेस आर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टेकन अ प्लेन शीट ऑफ इनफाइनाइट एक्सटेंट ऑन विच पॉजिटिव चार्जेस आर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। नाउ द सरफेस चार्ज डेंसिटी, इस शीट के ऊपर कितने ज़्यादा चार्जेस हैं, जैसे डेंसिटी का फार्मूला होता है डेंसिटी इज इक्वल टू मैस पर यूनिट वॉल्यूम, इसी तरह चार्ज डेंसिटी का फार्मूला होता है, इसको सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं चार्ज डेंसिटी को, इसका फार्मूला है चार्ज पर यूनिट एरिया, सिग्मा रिप्रेजेंट चार्ज डेंसिटी। ओके, वाइल क्यू रिप्रेजेंट चार्ज एंड ए रिप्रेजेंट एरिया, सो सरफेस चार्ज डेंसिटी इज रिप्रेजेंटेड बाय क्यू ओवर ए, सिग्मा इज इक्वल टू क्यू ओवर ए, राइट। इन योर बुक इट्स रिटन हियर द यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डेंसिटी इज से सिग्मा, दिस इज सिग्मा। अ फाइनाइट पार्ट ऑफ दिस शीट इज शोन इन फिगर, आपको फिगर में ये नज़र आ रही है, ये आपके सामने फिगर है, टू कैलकुलेट इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ई एट पॉइंट पी। अब हमने क्या करना है, ये एक शीट थी हमारे पास, आपने एक और शीट लेनी है या एक सिलेंडर के फॉर्म में शीट लेनी है या कोई सिलेंडर लेना है, उसको आपने इस शीट के सेंटर से पास करना है इस तरह से कि हाफ वो शीट के फ्रंट पर हो और हाफ वो शीट की बैक पर हो। ठीक है, यह हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम किसी फाइनाइट पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट करने जा रहे हैं। टू कैलकुलेट द इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ई एट अ पॉइंट पी, देखो बेटा ये भी पॉइंट पी है, ये वाला सरफेस, ये जो आपके पास सिलेंडर है इसके दो एंड्स हैं, फर्स्ट एंड एंड सेकंड एंड, दिस वन इज सेंट्रल पोर्शन, इसको आपने पी का नेम दे दिया, और ये जो आपकी बैक पर है सिलेंडर की, इसको आपने पी डैश का नेम दे दिया। इस पोर्शन में से, इस पोर्शन का जो एरिया होगा उसमें से जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करेंगी वो उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी, इस पोर्शन में से जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करेंगी वो उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी। ठीक है, इसी तरह हम सरफेस चार्ज डेंसिटी फाइंड कर सकते हैं, कितना एरिया है उसमें से कितने चार्ज पास कर रहे हैं, तो वो उसके हमारे पास क्या आ जाएगी, डेंसिटी आ जाएगी। अगर ज़्यादा पास कर रहे हैं तो डेंसिटी क्या है, ज़्यादा होगी, अगर कम पास कर रहे हैं तो डेंसिटी क्या होगी, कम होगी। अब एक बात यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि ये वाला जो सर्कुलर पोर्शन है, दिस इज़ अ सिलेंड्रिकल शेप है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं जो पास करेंगी, तो ये वाला जो पोर्शन होगा, जो कर्व पोर्शन है सिलेंडर का, वो पैरेलल आ जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के, तो इन दो साइड से ये जो सिलेंड्रिकल शेप या कर्व शेप है सिलेंडर की, इनमें से कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है वह पास नहीं करेगी, इसलिए इस साइड से और इस साइड से इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी जो है हम वो कैलकुलेट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस नहीं हैं। तो कौन सा पोर्शन है जिसमें से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करनी है, वो ये वाला है, ये सर्कुलर पोर्शन और फ्लैट है, और एक ये वाला पोर्शन है जो सर्कुलर पोर्शन और फ्लैट है, दोनों का एरिया भी सेम है और दोनों क्या है, फ्लैट भी हैं। ठीक है, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट, दिस फ्रंट एरिया एंड दिस बैक एरिया, दिस आर फ्लैट एंड हैविंग सम स्पेसिफिक एरिया, एज इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स आर परपेंडिकुलर टू दिस एरिया, राइट, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स आर परपेंडिकुलर टू दिस एरिया एंड द वेक्टर एरिया इज पैरेलल टू दिस इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी।
Now come to your book. To calculate electric intensity E at a point P close to the sheet, imagine a closed Gaussian surface in the form of a cylinder passing through the sheet whose one flat face contains point P. From symmetry, इधर भी P है और उधर भी P डैश है, एक जैसा है. We can conclude the electric intensity point at right angle to the end faces and away from the plane, out है इस साइड पे, away from the plane जा रही हैं. Since E is electric intensity is parallel to the curved surface as I have explained, these are curved surface. ये सिलेंडर आप अपने माइंड में इमेजिन करें कि एक सिलेंडर है, तो सिलेंडर के ये वाली जो सरफेसेस होंगे ये कर्व सरफेसेस होंगी ना. पिक्चर में तो हम लाइन से ड्रॉ करते हैं, लेकिन अगर कोई सिलेंड्रिकल शेप होगी तो जैसे कोई पाइप होता है उसके ये सरफेसेस क्या होंगे, यहाँ पे ये कर्व सरफेसेस होंगी, ऐसे कर्व ले रही होंगी जैसे पाइप गोल होता है. सिंस ई इज़ पैरेलल टू द कर्व सरफेसेस ऑफ द सिलेंडर, सो देयर इज़ नो कंट्रीब्यूशन टू फ्लक्स फ्रॉम कर्व्ड वॉल एज आई हैव टोल्ड यू. ओके, वाइल इट विल बी ई ए, इस साइड से कितना पास कर रहा है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, यहाँ पे कितना है, फाइ इज इक्वल टू ई डॉट ए, तो मैक्सिमम फ्लक्स कितना पास करता है, तो हम उनके दरमियान में एंगल पे डिपेंड करता है. फाइ इज इक्वल टू ई डॉट ए, ये फार्मूला हमने पढ़ा हुआ है. ई ए कोस थीटा, थीटा अगर ज़ीरो होगा तो फ्लक्स की वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम होगी, एंड फाइ इज इक्वल टू ई ए. और यहाँ पे आप बेटा देख सकते हो ये इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन ये है, और इसका कुछ एरिया है, जो एरिया तो इसके परपेंडिकुलर है लेकिन वेक्टर एरिया जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के पैरेलल है, इसलिए एंगल थीटा क्या होगा, ज़ीरो होगा. ठीक है, और इलेक्ट्रिक फ्लक्स की जो वैल्यू होगी वो ई ए आएगी. फ्रंट साइड से भी ई ए है, पी पॉइंट से और पी डैश पॉइंट से भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स की वैल्यू ई ए है, तो हमारे पास टू ई ए, वी विल ऑब्टेन इलेक्ट्रिक फ्लक्स वैल्यू टू ई ए. वाइल इट विल बी ई ए प्लस ई ए इज इक्वल टू टू ई ए थ्रू द टू फ्लैट एंड एंड फेसिस ऑफ द क्लोज सिलेंड्रिकल सर्फेस वेयर ए इज़ द सर्फेस एरिया ऑफ द फ्लैट सर्फेस. वो मैं आपको बता चुकी हूँ कि कुछ एरिया तो होगा इसका, और इसका भी कुछ एरिया होगा इस सर्फेस का, तो उसको हमने ए से रिप्रेजेंट कर लिया है. वेयर एज द चार्ज इनक्लोज बाय द क्लोज सर्फेस सिग्मा ए, मैंने आपको फार्मूला बताया था, सरफेस चार्ज डेंसिटी इज इक्वल टू क्यू ओवर ए, तो चार्ज की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिग्मा और ए मल्टीप्लाई हो जाएंगे आपस में, क्यू इज इक्वल टू सिग्मा ए, यानी इस फ्लैट सरफेस का मैं कितना चार्ज पास कर रहा है वो हम फाइंड कर सकते हैं सिग्मा ए को मल्टीप्लाई करके कि चार्ज डेंसिटी कितनी है और एरिया कितना है. दिस फार्मूला फाई ई इज़ इक्वल टू वन और एप्सिलॉन नॉट इंटू चार्ज इनक्लोज बाय क्लोज सरफेस, दिस इज गॉसिस लॉ. सो अकॉर्डिंग टू गॉसिस लॉ फाई ई इज़ इक्वल टू वन और एप्सिलॉन एंड इन प्लेस ऑफ दिस चार्ज की वैल्यू हमने पुट कर दी, चार्ज की वैल्यू क्या थी हमारे पास, सिग्मा ए, और इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना था हमारे पास, टू ई ए, तो यहाँ पे 2EA पुट कर दिया, और यहाँ पे 1 और एप्सिल नॉट इंटू सिग्मा ए. सो फाइनल वी हैव कैलकुलेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज इक्वल टू A, यहाँ पे है दिस A इज़ कैंसिल आउट बाय दिस A, वैल्यू ऑफ E इज़ 2 जो है यहाँ डिनोमिनेटर में आ जाएगा, वैल्यू ऑफ E इज़ सिग्मा ओवर 2 एप्सिल नॉट. इन वेक्टर फॉर्म अगर हम डायरेक्शन को शो करना चाहें, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज नाउ कैलकुलेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इन वेक्टर फॉर्म इज सिग्मा और टू एप्सिलॉन नॉट आर यूनिट वेक्टर, वेयर आर इज अ यूनिट वेक्टर नॉर्मल टू शीट डायरेक्टेड अवे फ्रॉम इट, दिस वन एंड दिस वन. ओके, नाउ लिसन दिस लेक्चर at least 2 times and then read it with your from your book, inshallah you will clear all concept. This is important long question. Now third example to calculate electric intensity is this one, that is electric intensity between two oppositely charged plates. These all three examples to calculate the electric field intensity
और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बोर्ड में तीनों एक साथ नहीं पूछी जाती हैं, लेकिन बोर्ड में किसका भी लेगोसिस ला के साथ कोई एक एप्लीकेशन है उसको पूछा जाता है, वो रिक्वायर होता है। तो आपने तीनों अच्छी तरह से करने हैं, तीनों एप्लीकेशन जो यानी एप्लीकेशन तो एक ही है ये, लेकिन उसके थ्री डिफरेंट मेथड्स हैं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को कैलकुलेट करने के, ठीक है। इलेक्ट्रिक नाउ थर्ड वन इज इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी बिटवीन टू ऑपोजिटली चार्ज प्लेस। लुक इन दिस फिगर, प्लेट वन पॉजिटिवली चार्ज, प्लेट टू नेगेटिवली चार्ज। वाइस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स एज यू नो ओरिजिनेट्स स्टार्टिंग फ्रॉम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स स्टार्टिंग फ्रॉम ओरिजिनेट फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज एंड टर्मिनेट ऑन नेगेटिव चार्ज। सो दीज आर टू ऑपोजिटली चार्ज प्लेट्स। सपोज द टू पैरेलल एंड क्लोजली स्पेस्ड मेटल प्लेस्ड हैविंग स्पेस बिटवीन देम। अंडर दीज देर इज अ स्पेस एंड इन दिस स्पेस वी हैव टेकन वैक्यूम। ओके, अंडर दीज कंडीशंस the charges are essentially concentrated on the inner surfaces when you have taken vacuum in between them. अब वैक्यूम सेंटर में लेने से क्या होता है, चार्जेस जो हैं इन प्लेट्स के इन साइड इनर साइड पर डिपॉजिट रहेंगे और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पॉजिटिव से नेगेटिव तक की तरफ उनकी डायरेक्शन है। तो वैक्यूम की वजह से चार्जेस जो हैं इन प्लेट्स के अंदर इनर साइड की तरफ क्या होंगे, वो यहाँ पर सेव रहेंगे। Under this condition, the charges are essentially concentrated on inner surface of the plates. The field lines which originate on positive charge on the inner face of the one plate terminate on negative charge. Positive side से वो start होंगी और उनका terminal क्या होगा, उनका negative charge होगा और negative charge negative इस plate का भी कि inner side जो होगा inner face जो होगी। ये याद रखना है बेटा आप लोगों ने, मैं inner face की बात कर रही हूँ, ठीक है। इस plate के two faces हैं, आउटर फेस एंड दिस वन इज इनर फेस। नेगेटिव प्लेट के भी आउटर फेस इनर फेस, तो चार्जेस जो है वो इनर फेस जो है उस पर डिपॉजिट हैं। इस डायग्राम को आपने ध्यान से देखना है, फिर अगर आप ये डायग्राम या आपको समझ आ जाती हैं तो आपके लिए सारी कैलकुलेशन ईजी है। आप देखें, यू हैव पॉजिटिव प्लेट एंड यू हैव दिस वन इज नेगेटिव प्लेट। ओके, नाउ यू हैव टेकन दिस इज एन गॉसियन सर्फेस। गॉसियन सरफेस कौन सी सरफेस होती है, जिसके ऊपर जिसके अंदर आपने इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी को फाइंड करना है। तो ये जो आपको यहाँ पर रेक्टेंगुलर शेप डॉटेड में नज़र आ रही है ये वो गॉसियन सरफेस है, ठीक है, जिसमें आप लोगों ने इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी को फाइंड करना है। अब बेटा देखें, एक ये वाली इसकी साइड है, ये वाली जो साइड है इसकी ये आपको इलेक्ट्रिक फील्ड के जो इनर साइड है उससे अवे नज़र आ रही है। तो इस साइड पर तो कोई चार्ज नहीं होगा क्योंकि ये इनर पोर्शन के अंदर नहीं लाई करती। और ये वाली जो साइड है, इस ये वाली साइड इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के पैरेलल है। जब ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के पैरेलल होगी तो इसके एरिए में से बहुत कम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करेंगे, तो हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ज़ीरो है, हम ज़ीरो कह देते हैं उसे। और ये वाली जो साइड है इसका जो एरिया है ये भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के पैरेलल आ जाता है, तो इसमें से भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास नहीं करती। जो थ्री हमने जो रीजन है थ्री साइड्स को हमने डिस्कस कर लिया, इधर से भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास नहीं करेंगी, कोई इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं होगा, इधर भी नहीं होगा और इधर तो होगा ही नहीं क्योंकि ये तो लाई ही नहीं करती। अब रह गई है हमारे पास ये बॉटम साइड। ये जो बॉटम साइड है ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स के ये परपेंडिकुलर हैं, इसका जो एरिया है वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स के, देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इसमें से पास कर रही हैं ऐसे, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास कर इधर से आ रही हैं इस डायरेक्शन में, ठीक है। इसका एरिया जो है वो तो परपेंडिकुलर है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के, लेकिन वेक्टर एरिया जो है जिसके साथ हम एंगल लेते हैं वो पैरेलल है। तो अगर एरिया जो है अगर वो परपेंडिकुलर हो तो इसमें से मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास कर रही हैं। ये था इसका कॉन्सेप्ट जो आपने समझना था, ठीक है। अब मैं आती हूँ इसकी एक्सप्लेनेशन की तरफ। अब हम देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स फाइंड करने के लिए हम फार्मूला यूज़ करते हैं, फाई ई इज़ इक्वल टू वन और एप्सिल नॉट इनटू चार्ज इनक्लोज्ड। चार्ज इनक्लोज्ड यहाँ पे क्या बताएगा, हमने क्या फार्मूला लिया था, मैंने यहाँ पे राइट भी किया हुआ है, सिग्मा इज़ इक्वल टू क्यू ओवर ए। तो चार्ज इनक्लोज्ड का फार्मूला सिग्मा ए बन जाएगा फिर यहाँ पर, और इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फार्मूला ई ए है,
जैसे मैंने आपको अभी बताया है, इस सरफेस के अकॉर्डिंग या जो बॉटम साइड पर है, यहाँ पर आपकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, अगर आप हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इस एरिया में से पास होंगी, तो हमारे पास इलेक्ट्रिक फ्लक्स यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम होगा। क्योंकि क्यों मैक्सिमम होगा बेटा, याद रखना है, क्योंकि एंगल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और इस साइड के वेक्टर एरिया के दरमियान ज़ीरो होगा, वो दोनों आपस में पैरेलल होंगे। दो चीज़ें होती हैं, एक होता है एरिया, एक होता है वेक्टर एरिया, राइट। सो नाउ इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज वन ओवर एप्सिलॉन नॉट इंटू सिग्मा ए, इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज इक्वल टू ई ए, एंड वन ओवर एप्सिलॉन नॉट इज इक्वल टू सिग्मा ए, ए इज कैंसिल आउट विद दिस ए, एंड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी थ्रू दिस टाइप ऑफ सरफेस इन दिस एग्जाम्पल इज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सिग्मा और एप्सिल नॉट। द फील्ड इंटेंसिटी इज द सेम एट ऑल पॉइंट्स बिटवीन द प्लेट्स, द डायरेक्शन ऑफ फील्ड इज फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव प्लेट, बिकॉज अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज एनी वेयर बिटवीन द प्लेट्स वुड बी रिपेल्ड फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज, ये वाली पॉजिटिव प्लेट्स थी, यहाँ से वो चार्जेस स्टार्ट होते हैं और नेगेटिव तक टर्मिनेट होते हैं, तो सारे क्या हैं, पॉजिटिव प्लेट से वो रिपेल होकर नेगेटिव प्लेट की तरफ वो अट्रैक्ट होते हैं, तो इसलिए इन सब की डायरेक्शन क्या होगी, सेम होगी। हम इस फॉर्मूले को वेक्टर फॉर्म में राइट कर सकते हैं, ई इज़ इक्वल टू सिग्मा और एप्सिलॉन नॉट आर यूनिट वेक्टर, आर वेयर आर इज़ अ यूनिट वेक्टर डायरेक्टेड फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव प्लेट। दिस इज कम्प्लीट एक्सप्लेनेशन एज आई हैव एक्सप्लेन द फिगर इन माई ऑन वर्ड्स। टू रीड दिस कम्प्लीट एक्सप्लेनेशन, ओके, दिस नाउ आई हैव वी हैव कम्प्लीटेड अवर लॉन्ग क्वेश्चन एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। सो लिसन दिस लेक्चर वीडियो एट लीस्ट टू टाइम एंड आफ्टर लर्निंग लर्न द टॉपिक्स एंड डू रिटन प्रैक्टिस। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।